अकेले अकेले पार्टी? क्या खा रहे हो भैया? आलू के पकोड़े। पकोड़े इधर लाओ। शेयरिंग इज केयरिंग। स्कूल में नहीं पढ़ा क्या भैया आपने? मेरे को भी तो क्रेविंग्स होती है कुछ स्पाइसी और क्रंची खाने की। ये लास्ट बच्चा, अब तो लास्ट है ये। दिखाओ जरा। ओहो, ये तो झूठा हो गया। अब मेरे को ही खाना पड़ेगा। I don't mind if you want to try some of my food.